ऊंचे ऊंचे दरबारों से क्या लेना, ऊंचे ऊंचे दरबारों से क्या लेना, नंगे भूखे बेचारों से क्या लेना, अपना मालिक अपना खालिक अफजल है, आती जाती सरकारों से और साथ हमारे, अपना मालिक अपना खालिक अफजल है, अपना मालिक अपना खालिक अफजल है, आती जाती सरकारों से क्या लेना, पांव पसारो सारी धरती अपनी है यार, इजाजत मक्कारों से क्या लेना, यार इजाजत मक्कारों से क्या लेना, साथ रहो भाई साथ हमारे, साथ हमारे, कई सुनहरी सदियां हैं हमें शनिचर इतवारों से क्या लेना। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। मुशायरे की आन बान शान जनाब सतलज राहत इंदौरी साहब को मैं इस शेर के साथ माइक पर बुलाना चाहता हूँ, और उनको बुलाने से पहले एक बार जोरदार तालियां बजा दे और भाई का जोरदार तालियों में इस्तकबाल करे। मुझको मालूम नहीं क्या है इबादत करना भाई, मुझको मालूम नहीं क्या है इबादत करना, मेरा मकसद हर एक इंसान से मोहब्बत करना। मुझको मालूम नहीं क्या है इबादत करना, मेरा मकसद हर एक इंसान से मोहब्बत करना। मेरी आवाज तो एक रोज मिट जाएगी मगर दोस्तों तुम मेरे लहजे की हिफाजत करना। बहुत जोरदार तालियों में इस्तकबाल करें जनाब सतलज राहत इंदौरी साहब। दरमियान में हूँ, काफी जाया हो चुका हूँ। बहुत अच्छी शायरी आप सुन चुके हैं, बहुत अच्छी शायरी आपको मेरे पास सुनना है, चंद अशार मेरी भी सुन लीजिएगा जी। आप लोगों ने जिन शायरी पे दाद दिए तो मेरे मुझ में तो इतना हौसला नहीं है कि आपसे ज्यादा देर तक मैं गुफ्तगू कर सकूं, लेकिन मैं कोशिश करता हूं थोड़ी हिम्मत बटोर के। थकान पैरों में, गर्दो गुबार मुझ पर है। वाह, अगर 2% लोग भी शायरी के यहां बैठे हो तो हिफाजत कीजिएगा। थकान पैरों में, गर्दो गुबार मुझ पर है, मैं चल रहा हूं के दारो मदार मुझ पर है। बहुत अच्छे भाई। थकान पैरों में, गर्दो गुबार मुझ पर है, थकान पैरों में, गर्दो गुबार मुझ पर है, मैं चल रहा हूं के दारो मदार मुझ पर है। आप लोग नाचने लगे थे अभी, लड़कियों की बात हुई थी तो। जाने वाला तो दूर तक गया था, यानी जुल्मत से नूर तक गया था, कौम गुमराह हो गई थी मेरी, मैं तो बस कोहे तूर तक गया था। थकान पैरों में, गर्दो गुबार मुझ पर है, थकान पैरों में, गर्दो गुबार मुझ पर है, मैं चल रहा हूं के दारो मदार मुझ पर है, दारो मदार मुझ पर है, मेरी नजर को नजर से नजर नहीं आता। थकान पैरों में, गर्दो गुबार मुझ पर है, मैं चल रहा हूं के दारो मदार मुझ पर है, मेरी नजर को नजर से नजर नहीं आता, तेरी नजर मेरे परवरदिगार मुझ पर है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, क्या बात क्या कहने भाई, बहुत अच्छे भाई, मेरी नजर को नजर से नजर नहीं आता। बहुत शुक्रिया, जोरदार तालियां बजनी चाहिए भाई के लिए। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया रऊफ भाई, बहुत शुक्रिया रऊफ भाई। कितने गुलों की जान गई इससे क्या गरज, मेरे गले का हार तो तैयार हो गया। मेरी नजर को नजर से नजर नहीं आता, तेरी नजर मेरे परवरदिगार मुझ पर है। मेरा मकसद यहाँ पे आके निजामत करना नहीं है, ना ही शायरी करना है, मेरा मकसद सिर्फ इतना है कि मैं अपने मरहूम वालिद की मकसद की दुआ की गुजारिश आप लोगों से कर सकूं।
मैं इतना सफर करके इसलिए यहां तक आया हूं। और एक मतला इसी हवाले से देखिएगा सर, मरने के बाद सोच जरा कौन कहां है। वाह, मरने आप जो सुन रहे हैं जिनकी तवज्जो मुश्ताक है वो उनकी तवज्जो मुझे चाहिए। मरने के बाद सोच जरा कौन कहां है। मरने के बाद सोच जरा कौन कहां है। मूसा खुदा के पास है, फिरौन कहां है। वाह, मरने के बाद सोच जरा कौन कहां है। बहुत शुक्रिया माशाल्लाह। एक बार इनके लिए भी तालियां बजा दे जोरदार। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। चाहे किस्मत में दाल रोटी हो, चाहे किस्मत में दाल रोटी हो मेरे अल्लाह हलाल रोटी हो। चाहे किस्मत में दाल रोटी हो मेरे अल्लाह हलाल रोटी हो सारी दुनिया में सबकी थाली में है दुआ पूरे साल रोटी हो। सारी दुनिया में सबकी थाली में है दुआ पूरे साल रोटी हो। दोस्तों मेरे भाई जो यहां बैठे हैं उनके लिए एक मतलब और एक शेर, खास तौर पे जितने भी नौजवान लोग बैठे हैं मेरा ये शेर अपने जहन में महफूज रखिएगा। खड़े हुए हैं तेरे खादिम हैं, तेरी शान में खड़े हुए हैं हम यहां, तेरे ही सम्मान में खड़े हुए हैं। तेरे खादिम हैं, तेरी शान में खड़े हुए हैं हम यहां, तेरे ही सम्मान में खड़े हुए हैं। अभी की बात है मैंने बड़ा किया था इन्हें, जो मेरे सामने मैदान में खड़े हुए हैं। जरा भी रोजे कयामत का हमको खौफ नहीं, क्योंकि हम तेरे साहिबान में खड़े हुए हैं। जरा भी रोजे कयामत का, अरे भाई ठीक है, अरे माशाल्लाह जोरदार तालियां भाई के लिए। चार हाल बनाने वाले यहाँ पे आके दाद देते तो शायर को हौसला मिल जाए। जी जी भाई। दोस्तों क्या है कि जरा आप लोग जितने आपके हाथ चलेंगे उतनी यहाँ पे जुबान चलती है शायर की। जरा ताली बजा के जरा एहसास दिलाओ कि ये जो लोग आए हैं इनको आप सुनना भी चाहते हैं और पसंद भी कर रहे हैं। मैंने तो अपनी शायरी आपको